पेड़ पर तोता रहता था। नीचे एक चालाक बिल्ली रहती थी। बिल्ली रोज तोते से कहती, दोस्त नीचे आओ ना, हम खेलेंगे। तोता हंस कर कहता, मैं तो उड़ सकता हूँ, लेकिन तुम उड़ नहीं सकती। बिल्ली ने चालाकी से कहा, अगर तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हें अपनी दूध वाली कटोरी दूंगी। तोते ने मजे से कहा, वाह, पर याद रखना, दूध मुझे पीना नहीं, उड़ाना आता है। इतना कहकर तोते ने अपनी चोंच से कटोरी उठाई और उड़ गया। बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती रह गई और तोता हंसते हंसते बोल पड़ा, सीखो, चालाकी हर बार काम नहीं आती।